सर्दियों में अगर आपको बार बार खांसी हो जाती है तो एक उपचार आपको बता रहा हूँ। देखो, अगर आपको बलगम वाली खांसी हो रही है तो आपको क्या करना है, 2 चम्मच अदरक का रस लेना है, उसमें 1 चम्मच शहद डालना है और उसमें थोड़ा सा 1 चुटकी काला नमक डाल के उसको आप दिन में 5-6 बार खाओगे, आपकी बलगम वाली खांसी ठीक हो जाएगी। और अगर आपको सूखी खांसी है तो आपको बस एक चीज़ करनी है, काला नमक जो होता है, जो डेले वाला काला नमक होता है पत्थर जैसा, उस काले नमक के छोटे से एक पत्थर को अपने मुंह में रख लेना है। चूसना नहीं है, आराम से अपने मुंह में 1-2 घंटे रहने दो, धीरे धीरे वो घुलेगा और आपकी सूखी खांसी भी ठीक हो जाएगी।